अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जब हजरत यूसुफ़ अलैहि सलाम जवानी की उम्र को पहुंचे तो आप अलैहि सलाम हुस्न व जमाल का पैकर और इंतहाई खूबसूरत थे अजीज़ मिसर की बीबी आप अलैहि सलाम के हुस्न पर फरीजा हो गई और आप अलैहि सलाम को वरगलाने की बहुत कोशिश की एक दिन मौका पाकर वो आप अलैहि सलाम को बंद कमरे में ले गई और खूब बनाओ सिंगार करके आप अलैहि सलाम को बुराई की दावत दी लेकिन ने इसकी दावत को रद्द कर दिया और जवाब में कहा कि मैं तुम्हारी इस दावत गुनाह से बचने के लिए अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ यह गुनाह अजीम जुर्म अमानत में खयानत और मोहसन की ना है तुम्हारा शोहर मेरा मोहसन है और ये कैसे मनासब हो सकता है कि मैं अपने मोहसन की इज्जत से खेलूं? अपने मोहसन की खयानत करना तो जुल्म है और मैं इस म का इरतकब नहीं कर सकता इसके बाद आप आले सलाम अपनी पाक दामनी के लिए कोशिश करते हुए दरवाजे से बाहर निकलने लगे तो अजीज की बीवी ने आप आले सलाम का पीछे से कुर्ता पकड़ा जिससे वो फट गया दरवाजे के पास ही दोनों ने अजीज को सामने पाया अजीज मिसर की बीवी ने अपने शोहर को देखते ही चलाकी करते हुए इसे आप आले सलाम के खिलाफ भटकाने की कोशिश की और कहा कि जो आदमी तुम्हारी बीवी के साथ बुराई का अदादा करे तो इसकी सजा यही है कि इसे कैद में डाल दिया जाए या इसे कोई और दर्दनाक सजा दी जाए हजरत यूसुफ सलाम ने भी अपने आप को साबित करने की कोशिश की आखिरकार औरत के खानदान ही में से एक समझदार आदमी ने यह गवाही दी कि अगर यूसुफ की कमीज आगे से फटी हुई है तो औरत सच्ची है और अगर पीछे से फटी हुई है तो यूसुफ सच्चा है लिहाजा जब हजीज़ मिसर ने देखा आप सलाम की कमीज पीछे से फटी हुई है तो वो फौरन मामले की तहकीक को समझ गया और अपनी तो तो बीवी को तोबा करने और हजरत यूसुफ आले सलाम को दरगुजर करने को कहा हजरत यूसफ सलाम की दामनी जाहिर होने के बाद आजीज़ मिसर की बीवी का यूसफ सलाम पर फरीजा होने का वाकया मशहूर हो गया मिसर की औरतों ने आजीज़ मिसर की बीवी पर लान तान शुरू कर दी के आजीज़ मिसर की बीवी अपने ही गुलाम पर फरीजा हो गई और इसे अपना दिल दे बैठी जब आजीज मिसर की बीवी को पता चला तो इसने औरतों की एक महफल मुनक़द की और मेहमान नवाजी के तौर पर दस्तरखान पर फल भी रख दिए और हर एक के हाथ में एक एक छुरी भी दे दी ताकि अपने सामने रखे हुए फल काट कर खाएं। आयन उसी वक्त जब औरतें फल काट रही थी हजरत यूसफ सलाम को इनके सामने बुलाया औरत आप सलाम के हसन व जमाल को देखकर ऐसी मुतासर हुई कि अपने हौशो हवास ही खो बैठी इन्होंने फलों की बजाय अपने ही हाथ जख्मी कर लिए और हैरत और का इजहार करते हुए पकार उठी हमारे सामने कोई नहीं से कोई नहायत हसीनो जमील फरिश्ता उतर आया है अजीज़ मिसर की बीबी ने मौका पाकर कहा कि इसी के बारे में तुम मुझ पर लान तान कर रही थी जब हजरत यूसफा ने अजीज मिसर की बीवी की दावत पर आने वाली औरतों के मकरो फ्रेब को देखा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हजूर मकरो फरेब से बचाव के लिए दुआ मांगी मिसर ने हजरत यूसुफ़ अलैहि सलाम की बेगुनाही के तमाम शवाहद तलाइल के बावजूद मशीरों से मशवरा करने के बाद इसमें समझी कि यूसुफ़ अलैहि सलाम को कुछ मुद्दत के लिए कैद खाने में बंद कर दिया जाए ताकि अपने खानदान का आय छुप जाए और वक्त गुजरने के साथ साथ लोग इस वाक्य को भूल जाए चुनाचा उसने हजरत यूसुफ़ अलैहि सलाम को कैद खाने में डाल दिया लेकिन अल्लाह ताला ने इस कैद को भी आप सलाम के लिए खैर बरकत का बायस बना दिया दोस्तों मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज